एक दिन गर्मी बहुत तेज थी। तोता और कौवा दोनों बहुत प्यासे थे। वे पूरे जंगल में पानी ढूंढते रहे पर कहीं नहीं मिला। तभी कौवे ने एक मटका देखा जिसमें थोड़ा सा पानी था। तोते ने कहा, चलो इसमें पत्थर डालते हैं ताकि पानी ऊपर आ जाए। दोनों ने मिलकर पत्थर डाले और पानी ऊपर आने लगा। दोनों ने खुशी खुशी पानी पिया। कहानी की सीख, एकता में शक्ति है।